गाइस अभी मैं अंदर हूँ। अभी मैंने आपको कोई चीज़ दिखानी है। तो गाइस जो आपको चीज़ बतानी है, गाइस आप मुझे देखते रहेंगे, मेरे हर टाइम रिस्ट पे कोई ना कोई वॉच होती है। तो क्योंकि मुझे वॉचेस अच्छी लगती हैं, मैं चेयर पीछे कर लेता हूँ। मुझे वॉचेस अच्छी लगती हैं, तो मैंने यूके से मंगाई है अपने लिए जी शॉक। तो गाइस अभी हम जी शॉक की करते हैं आप लोगों के साथ अनबॉक्सिंग। पहले थोड़ा सा एयरस्मार, ये थे इसके जी शॉक के बैजेस जो 40th एनिवर्सरी पे मिलते हैं, और शायद फर्स्ट ऑर्डर पे भी मिलते हैं, जो कि फर्स्ट ऑर्डर था। तो हम खोलेंगे। अभी मैं आपको दो पर्सपेक्टिव से दिखाता हूँ, चूँकि मैं पहली दफ़ा इस तरह वीडियो बना रहा हूँ। एक मैं आपको यूँ हाथ में पकड़ के, और एक मैं सामने कहीं रख के किसी चीज़ के ऊपर आपको दिखाता हूँ। पहले हम यूँ देख लेते हैं। हम इसको खोलेंगे ऐसे। ओ अच्छा, तो मेरे फर्स्ट टाइम है जी शॉक ओपन करते हुए। तो सबसे पहले ये क्या है, अभी इसको थोड़ा सा, एक मिनट गाइस, फिर से मेरे ख्याल से कैमरा मुझे आगे सामने रखना पड़ेगा, फिर उसके बाद करते हैं, क्योंकि थोड़ी सी मुश्किल हो रही है। तो गाइस अब मैंने रख दिया कैमरा बाहर। तो गाइस अभी हम करते हैं अनबॉक्सिंग। तो मेरी पहली दफ़ा अनबॉक्स करते हुए जी शॉक। तो ओह वाह, क्या है, ओके सो इट इज़ लाइक जी शॉक लिखा हुआ है आगे। और ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, इनका जो डिज़ाइन है ये इस तरह, ये आई लाइक इट। और ये साथ मेरे ख्याल से वारंटी कार्ड है। ये किस तरह सीधा आएगा कैमरा में, आई डोंट नो, कैमरा पे सीधा नहीं हो रहा, लेकिन हाँ ये वारंटी कार्ड है। इसके ऊपर लिखा हुआ है जी शॉक, शॉक रेजिस्टेंट इंटरनेशनल वारंटी कार्ड, इंटरनेशनल है। और इसको खोलते नहीं है, ऐसे ही रहने देते हैं, या खोल भी लेते हैं तो हाथ होएगा नहीं। तो ये इस तरह कार्ड है। ये कितने कार्ड है, एक कार्ड है सामने, और एक ये यूँ बुक है, काफ़ी पेजेस अंदर। ये पता नहीं क्या है, एरिया वारंटी इन यूरोप, आई नो, मेजर कोई चीज़ नहीं है। तो हम इसको रख देते हैं वापस इसके अंदर। काफ़ी अच्छा लग रहा था आगे से। अच्छा, तो इसको हम यूँ रख देते हैं अंदर, पता नहीं क्यों इतना चलें। ओ हो गया, ठीक है, ऐसे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो हम इसको रख देते हैं साइड। पहले हम वॉचेस में इन चीज़ के बाद, तो गाइस पता है किसी वजह से बंद हो गया था, हम जल्दी जल्दी से करते हैं। और तो अभी हम ये खोल लेते हैं बैजेस। तो गाइस आप लोगों ने देख ही लिया, तो कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। जी शॉक का है, और ये काफ़ी कोई अच्छा है, इसके ऊपर जी शॉक का लिखा भी हुआ है, ऊपर डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, ये भी अच्छा लगा है, ये भी अच्छा है, तो काफ़ी अच्छा है। तो गाइस अभी फाइनल चीज़ के ऊपर आते हैं, और अभी दिखा लो, ये यूँ उन्होंने सेटअप किया हुआ है। तो ये रहा इसका मैनुअल है, हाँ मॉड्यूल मैनुअल ही है। तो ये काफ़ी बड़ा है, पता नहीं क्यों इतना बड़ा है, लेकिन फिर ये शीट आती है। और अब आते हैं हम वॉच के ऊपर। तो गाइस नाइस, डील इतनी अच्छी है, बहुत सिंपल है, प्लेन है, लेकिन बहुत अच्छी है। ये यूँ मैं आपको गाइस पिक्चर्स भी एक दो ऐड कर दूंगा, ये इसकी मैं अभी लेता हूँ जाके, ठीक है। तो गाइस यहाँ मैं व्लॉग का एंड करना चाहता हूँ, और आप ये वॉच में आपको व्लॉग्स में पहनते हुए नज़र आऊँगा, या शायद इसको थोड़ी देर नहीं है तो संभाल कर रखूँ, लेकिन मैं पहना करूँगा। बहुत ड्यूरेबल वॉच है, बहुत अच्छी लगी है। तो आज का व्लॉग एंड करते हैं, बाय पीस।